हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आप सबका मेरे जानवी लवानी यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, कल था मेरा बर्थडे, आपने ब्लॉग देख लिया होगा। और आज मुझे मिले थे गिफ्ट। तो आज मैंने स्कूल में सेलिब्रेट करा था, तो मेरी फ्रेंड्स ने मुझे गिफ्ट दिए थे। तो ये है मेरा फर्स्ट गिफ्ट। देखते हैं इसमें क्या निकलता है। तो आप लोग कंटिन्यू रखिए, देखते रहिए। देखने में तो सीनरी लगी थी, तो आई होप सीनरी होगी। फ्रेंड्स, राधा कृष्ण की सीनरी थी। वाओ, आई लाइक दिस। फ्रेंड्स, जब मैंने देखा तो मुझे बहुत अच्छी लगी, सच में मुझे बहुत अच्छी लगी। थैंक यू सो मच किरण यादव, उसने मुझे ये गिफ्ट दिया था। थैंक यू सो मच। ये दोनों गिफ्ट मुझे उसी ने दिए, तो ये है मेरा सेकंड गिफ्ट। तो अब देखते हैं इसमें क्या निकलता है। तो इसको भी आप कंटिन्यू रखिए, देखते रहिए। इसमें देखते हैं क्या निकलता है। इसमें कुछ बड़ा सा बॉक्स था, मैंने खोला था तो इसमें बहुत सारी शायरी लिखी थी। मैं आपको पढ़ के नहीं सुना पाई क्योंकि मेरे फिर ये वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाती, इसलिए मैंने शॉर्ट्स बनाने के लिए इसको थोड़ा सा रखा। लेकिन जो भी था बहुत अच्छा था। मैंने बट देखा तो नहीं था, लेकिन ऊपर से उसकी डेकोरेशन बहुत अच्छी लग रही थी मुझे। मैंने पूरा खोल के देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो फ्रेंड से मुझसे फट नहीं रहा था, ये पूरा निकल जा रहा था। फिर मैंने बहुत आराम से इसे फाड़ने की कोशिश करी, आखिरकार खुल गया। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए इसमें कितना सारा सामान था। तो अब एक एक करके खोलते हैं, देखते हैं। सबसे पहले इसमें एक हेयर बैंड निकला था, आप इसे कुछ भी कह सकते हैं। सेकंड में ये पूरा बॉक्स था, अगर मैं इसे ऊपर से खोलती तो पूरा खुलता। मैंने गलती कर दी, इसलिए मुझे शॉर्ट मिला। इसमें चॉकलेट थी फॉर, उसमें लिखा था आई लव यू। इतना मैंने बता दिया। और वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो जाती, इसलिए मैंने शायरी नहीं पढ़ पाई, बट मैंने घर पे पढ़ी थी, वो मुझे बहुत अच्छी लगी थी। ये मुझे चॉकलेट का बॉक्स लग रहा था, लेकिन इसे मैंने खोल के नहीं देख पाया था। इसके अंदर निकला था एक चेन निकली थी जो लॉकेट टाइप की थी, एंड एक ब्रेसलेट निकला था। इसमें था क्लैचर, एंड इसमें था एक चॉकलेट। इसमें थी टॉफ़ी, पल्स टॉफ़ी थी इसमें। फ्रेंड्स, में एक पाउच था जिसमें मैं अपने पैसे, जो मैं क्या बोलते हैं उसे, कलेक्ट करती हूँ, वो इसमें मैंने रख लिए थे। और इसमें टॉफ़ी और इरेज़र निकले थे। ये है मेरा लास्ट गिफ्ट। इसमें निकले थे 5 रुपीज़ वाले चॉकलेट। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।